और दमा की वजह से आप परेशान हैं। खांसी ने, नज़ला ने, केरा ने और दमा ने आपको परेशान कर रखा है। तो आओ मैं आपको बताता हूँ एक बूटी। ये तारुफ उसका ये है कि इसको कंडारी बोलते हैं। आपने ये क्योंकि जहरीली होती है, मुकम्मल इस्तेमाल नहीं करनी। इसका ये जो पीला फूल वाला हिस्सा है, इसका ये बनफशी रंग का फूल, ये आपने इस्तेमाल नहीं करना। ये पीला हिस्सा जो है, इसकी भी सिर्फ आपने पत्तियां लेनी है। तकरीबन 10 पत्तियां लेकर आपने एक प्याली पानी के अंदर उबालना है। उबाल आने पर आपने इसको नीचे उतार लेना है। इसके अंदर 1 चम्मच शहद का मिलाकर आपने इस्तेमाल कर लेना है। और 3 दिन के इस्तेमाल से आपको खांसी, नज़ला, केरा, दायमी नज़ला से निजात हो।